आज के हम अपनी वीडियो में एक ऐसा अमल लेकर के हाजिर हुए हैं कि बहुत ही बड़ा अमल है, लेकिन इसको करने के लिए थोड़ी सी मुसीबतें आएंगी, थोड़ी सी परेशानी आएंगी, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जब हम इस अमल को कर लेंगे तो हमें सुकून मिल जाएगा और हम परेशानी से निजात मिल जाएगी। तो ये वो अमल है कि कभी कभी ऐसा होता है कि हमारे घर में या हमारे पड़ोस में या हमारे घर के किसी भी परिवार में, रिश्तेदारों में कभी कभी किसी की तबीयत अचानक ख़राब हो जाती है और हम डॉक्टर के पास उसको लेके जाते हैं, लेकिन सही नहीं होता। और यह कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी छत में अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं, रात में सोने के टाइम अजीब अजीब आवाज़ें आती हैं, या कोई चीज़ महसूस होती है हमको कि ये हमारे घर में कोई चीज़ है जो हमको परेशान कर रही है। तो उसके लिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए हम आपको ये अमल के बारे में बताते हैं। तो अगर किसी के घर में आवाज़ें आ रही हैं या कोई शख्स घर में बीमार ही बना रहता है कि डॉक्टर उसका इलाज नहीं कर पा रहा, तो उसके लिए आपको करना क्या है कि कुरान पाक की एक सूरह है, सूरह नमल, उसकी आयत नंबर है आयत नंबर 30 और आयत नंबर 31। ये दोनों आयतों को एक कागज़ पर 7 मरतबा लिखें। आयत है इन्नहु मिन सुलैमान व इन्नहु बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह तालू अलैया वातूनी मुस्लिमीन। इतनी आपको एक कोरे कागज़ पर, सादे कागज़ पर 7 मरतबा लिखना है और एक 4 कागज़ में आपको लिखना है। 7 मरतबा 4 कागज़ पर लिखना है और 4 कागज़ में लिखने के बाद आपको चारों कोनों में उसको लगा देना है। मतलब कि एक कागज़ में 7 बार आपने इस दोनों आयतों को लिखा और फिर दूसरे कागज़ में लिखा, तीसरे कागज़ में लिखा, चौथे कागज़ में लिखा और लिखने के बाद आपको अपने घर के चारों कोनों में लगा देना है। और लगाने के बाद फिर आपको 7 दिन लगातार आपको उसी घर के अंदर अज़ान देनी है। एक वक्त बना ले कि हमें इस वक्त पे अज़ान देना है, तो 7 दिन तक हमको उस घर में अज़ान देना है। अज़ान देने के बाद फिर आपका ये अमल 8वें दिन कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर आप देखेंगे कि 8वें दिन हमारे घर में हर तरह की आवाज़ बंद हो गई है और अगर कोई बीमार लगातार रहता है तो वो भी सही हो गया है। आने वाली जो आफतें होती हैं वो भी इंशाअल्लाह ताला सही हो जाएंगी। तो अगर कोई किसी भी शख्स के ऊपर ऐसे हालात आते हैं या आपके घर में हो या किसी पड़ोस में हो, कहीं पर भी हो, तो आप उसको ये अमल बता सकते हैं और इसकी इजाज़त ये है कि आप हमारे वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आपको ये अमल हमारा समझ में ना आया हो तो आप हमको कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।